गर्मी में जानवर कैसे जीते हैं? वो सिर्फ सरवाइव नहीं करते बल्कि बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ऊंट की, जिसे रेगिस्तान का जहाज भी कहते हैं। ये 2 हफ्ते तक पानी के बिना रह सकते हैं। अब मिलिए फेनेक फॉक्स से। इसके बड़े कान गर्मी को बाहर निकालते हैं और इसे ठंडा रखते हैं। अगला है शुतुरमुर्ग, दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी। ये कुत्ते की तरह हाँफ कर गर्मी कम करता है। फिर हमारे पास है कंगारू रैट, जो कभी पानी नहीं पीता। इसे जो पानी चाहिए वो बीजों से मिल जाता है। थॉर्नी डेविल के बारे में सुना है? ये कांटेदार छिपकली अपने शरीर के किसी भी हिस्से से नमी इकट्ठा कर सकती है। और डेथ वैली पप फिश, जो 113 डिग्री फ़ारेनहाइट तक के गर्म पानी में रहती है। एडैक्स एंटीलोप को भी कम पानी की जरूरत होती है। इसे नमी उन पौधों से मिलती है जो ये खाता है। अंत में मीरकैट, जो अपने पिछले पैरों पर खड़ा होकर गर्म जमीन से शरीर का संपर्क कम करता है और शिकारियों से भी बचता है।